Before you read, पढ़ने से पहले. Which is your favorite flower? Why do you like it? आपका पसंदीदा फूल कौन सा है? आप उसे क्यों पसंद करते हैं? When breeze blows, what do flowers appear to do? जब हवा चलती है तो फूल क्या करते हुए दिखाई देते हैं? In this poem, the poet during a walk along the countryside comes across blooming daffodils. इस कविता में कवि ग्रामीण क्षेत्र में टहलने के दौरान खिले हुए डैफोडिल फूलों को देखता है. Read the poem to know how he feels in the company of the bright colored flowers. इस कविता को पढ़िए और जानिए कि वो इन चमकीले रंग बिरंगे फूलों की संगत में कैसा महसूस करता है. I wandered lonely as a cloud. मैं एक बादल की तरह अकेला भटक रहा था. That floats on high over vales and hills. जो ऊंचाई पर घाटियों और पहाड़ियों के ऊपर तैरता है. When all at once I saw a crowd. तभी अचानक मैंने एक भीड़ देखी. A host of golden daffodils beside the lake beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. सुनहरे डैफोडिल का एक समूह पेड़ों के नीचे झील के किनारे हवा में लहरा रहे और नाच रहे थे. सरल शब्दों में प्रस्तुत कविता के इन पंक्तियों में कवि अपने अकेलेपन की भावना को प्रकृति की सुंदरता से जोड़ते हैं. बादल का उदाहरण उनकी उदास और भटकती मनोदशा को दर्शाता है, जबकि डैफोडिल्स की भीड़ अचानक खुशी और जीवंतता का प्रतीक बन जाती है. ये दृश्य कवि को प्रकृति की शक्ति और सुंदरता का अनुभव कराता है, जो बाद में उनकी यादों में भी ताजगी भर देता है. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line. तारों की तरह लगातार चमकते हुए और आकाश गंगा पर टिमटिमाते हुए वे एक कभी न खत्म होने वाली पंक्ति में फैले हुए थे. Along the margin of a bay, 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. एक खाड़ी के किनारे किनारे एक ही नजर में मैंने 10,000 फूल देखे जो खुशी से सिर हिलाते हुए नाच रहे थे. प्रस्तुत कविता के दूसरे पद में कवि ये कहना चाहते हैं कि प्रकृति में इतनी सुंदरता और जीवन होता है कि वो मनुष्य को प्रसन्न और रोमांचित कर देती है. ये पंक्तियां प्राकृतिक सौंदर्य के माध्यम से मिलने वाली आंतरिक शांति और स्थायी आनंद का संदेश देती हैं. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. उनके बगल में लहरें नाच रही थी, लेकिन वे चमकती लहरों से भी अधिक खुशी में झूम रहे थे और चमकती लहरों को मात दे रहे थे. A poet could not but be gay in such a jocund company. ऐसी आनंदमय संगति में एक कवि खुश हुए बिना नहीं रह सकता था. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. मैं बस देखता ही रहा, बार बार देखता रहा, पर उस समय मुझे इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि ये दृश्य मेरे लिए कितना अनमोल धन लेकर आया था. प्रस्तुत कविता के तीसरे पद में कवि बता रहे हैं कि प्रकृति का साधारण सा दृश्य भी तत्काल आनंद देने के साथ साथ भविष्य में मन की ताकत बनकर लौटता है. ये पंक्तियां ये दर्शाती है कि प्रकृति की सुंदरता न केवल आंखों के लिए है, बल्कि वो स्मृति में रच बसकर एक आंतरिक खजाना बन जाती है, जो कठिन समय में सांत्वना देती है. For oft when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, अक्सर जब मैं खाली या चिंतनशील मन की अवस्था में अपने सोफे पर लेटा होता हूँ, they flash upon that inward eye which is the bliss of solitude. वे मेरे उस कल्पना रूपी अंतर्मन की आंख पर चमक उठते हैं, जो कि अकेलेपन का परम आनंद है. And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. और तब मेरा दिल खुशी से भर जाता है और डैफोडिल्स फूलों के साथ नाचने लगता है. प्रस्तुत कविता के अंतिम पद में कवि अपने उस अनुभव को व्यक्त कर रहे हैं कि अकेलेपन में भी प्रकृति की याद से वो खुशी प्राप्त करता है
और उसका दिल स्वतंत्र रूप से आनंदित हो जाता है। ये कविता प्रकृति के प्रभाव को दर्शाती है कि वो किसी भी मानसिक दुख को दूर करके हमें खुशी और नई ऊर्जा देती है।